मम्मा कहाँ जा रहे हो आप? बेटा मार्केट जा रही हूँ, मेरी गाड़ी खराब हो गई है, इसको ठीक करा लूँ और गर्मी भी आ रही है तो सोचे तेरे कमरे में एसी भी लगा लूँ। लेकिन मम्मा ये सब काम आप कराओगी कहाँ? बेटा मार्केट में तो बहुत सारी दुकानें हैं, कहीं पर भी करा लूँगी, पैसे देने काम करा लेंगे। लेकिन मम्मा आप ना दिल्ली वॉच इलेक्ट्रॉनिक्स पर जाना, वहाँ पर ना बहुत बड़ी सेल लगी हुई है। और ये वॉच क्यों ठीक कराने? वहाँ पर कुल 100 रुपए में तो घड़ी मिल रही है और 150 रुपए में दीवार घड़ी, एसी, फ्रिज, वॉशिंग मशीन, कूलर, पंखे अच्छे अच्छे डिस्काउंट पर मिल रहे हैं और आसान किस्तों पर। और आपका तो फोन भी गड़बड़ कर रहा है ना, हम नया फोन भी ले लेंगे और मैं भी चलती हूँ आपके साथ। लेकिन बेटा फोन के लिए तो मेरे पास पैसे नहीं है। अरे मम्मा कर दिया अनपढ़ों वाली बात, मैंने अभी आपको बताया तो। अरे पैसे कौन मांग रहा है आपसे? अरे त्यागी जी तो किस्तों पर फोन दे रहे हैं। ठीक है बेटा, तो फिर देरी किस बात की, चलो चलो।